हेलो गाइस सर, मेरे पास है 2 रुपये और हिमांशु भाई के पास चलते हैं, कबूतर लेके आते हैं। चलो चल के देखते हैं देंगे या ना देंगे 2 रुपये कबूतर। अरे हिमांशु भाई, हाँ भाई। ये लो भाई 2 रुपये का 2 रुपये कबूतर दे दो यार, बढ़िया सा। हाँ भाई, 2 रुपए के 2 कबूतर दूंगा। आसपास के क्षेत्र में कोई देगा नहीं भाई, ऐसे कबूतर दूंगा। भाई 2 रुपये के 2 दे दोगे भाई तुम? हाँ भाई। क्या दिखाओ यार, कौन से 2 रुपये के 2 दोगे भाई तुम? भाई कोई यार लाइक करता नहीं है, सब्सक्राइब कोई करता नहीं है यार। चलो भाई वीडियो को लाइक कर देना भाई, चैनल सब्सक्राइब कर देना। हिमांशु भाई यार देंगे 2 रुपये के 2 बता रहे हैं कबूतर। ठीक है भाई, देखो देखते हैं भाई कौन से कबूतर देंगे भाई 2 रुपये के 2। निकाल के लाओ यार फटाफट। ये देख सकते हो भाई, हिमांशु भाई निकाल रहा है कबूतर। देखो ये 2 रुपए के 2 कबूतर। देखो ये देख सकते हो भाई कितने शानदार। ये लो भाई अपने 2 रुपये और भाई कबूतर दे दो मुझे।